बेबी को बार बार हिकअप्स यानी कि हिचकी आ रही है। पेरेंट्स को लगता है कि कोई प्रॉब्लम है, पर मोस्ट ऑफ द केसेस में इन्फेंट हिकअप्स बिल्कुल नॉर्मल होता है। न्यूबॉर्न और इन्फेंट्स में डायफ्राम मसल अभी भी डेवलपिंग स्टेज में रहती है। फीडिंग के बाद स्टमक थोड़ा स्ट्रेच हो सकता है, जिसकी वजह से भी हिचकी आ सकती है। अच्छी बात यह है कि बेबी को हिकअप से यूजुअली कोई पेन और हार्म नहीं होता है। अगर हिकअप्स आए तो बेबी को बर्पिंग कराएं। फीडिंग स्लो और स्मॉल क्वांटिटी में दें और बेबी को अपराइट रखें। लेकिन अगर हिकअप्स बहुत ज्यादा हो, बेबी फीड ना ले रहा हो, वॉमिटिंग हो, इरिटेबिलिटी हो, तो अपने पीडियाट्रिशियन से कंसल्ट करें। मोस्ट ऑफ द टाइम इन्फेंट हिकअप्स आर कंप्लीटली नॉर्मल, सो पेरेंट्स को टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती है।